सफेद फूल और आखिरी दुआ। आज बारिश के बाद मेरे घर के दरवाजे पर एक सफेद फूल रखा था। इसके नीचे एक खत था। मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मैं काफी देर तक इस सफेद फूल को देखता रहा। बारिश अभी अभी रुकी थी। दरवाजे के बाहर गीली मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मैंने फूल उठाया, इसके नीचे एक छोटा सा खत था। लिखाई देखते ही मेरा दिल रक सा गया। ये ऐसी की लिखाई थी। वो लड़की जिसे मैंने बरसों पहले खो दिया था। खत खोला, सिर्फ एक जुमला था। मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मेरे हाथ कांपने लगे। मुखिया बारिश के बाद सफेद फूल तेरी याद का पैगाम लाया। भीगी मिट्टी की खुशबू में फिर तेरा चेहरा नजर आया। तो पास नहीं मगर दुआ में आज भी है। मेरा दिल टूटा जरूर मगर मोहब्बत आज भी है। 20 साल पहले वो सफेद फूल उसे बहुत पसंद थे। हर साल बहार में वो मेरे लिए एक सफेद फूल लाती। मैं पूछता हर बार सफेद ही क्यों? वो मुस्कुरा कर कहती क्योंकि सफेद रंग में कोई झूठ नहीं होता। मैं हंस देता, मोहब्बत में भी वो मेरी तरफ देखती। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो उसमें झूठ की जगह नहीं होती। एक वादा, एक शाम हम दोनों बारिश में भीग रहे थे। वो मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख कर बोली, जब कभी मैं तुमसे दूर हो जाऊं तू इसे संभाल कर रखना। मैंने पूछा तुम दूर क्यों जाओगी? वो खामोश रही। फिर बोली जिंदगी हमेशा हमारी मर्जी से नहीं चलती। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। फिर भी मैं तुम्हें ढूंढ लाऊंगा। वो मुस्कुराई और अगर मैं ना मिली मैंने कहा तो सारी जिंदगी इंतजार करूंगा। इसने आहिस्ता से कहा ऐसा मत करना। जुदाई कुछ ही दिन बाद इसके घर वालों ने इसे दूसरे शहर भेज दिया। हमारी आखिरी मुलाकात इसी बारिश वाले दिन हुई। वो रो रही थी। मैंने कहा मैं तुम्हें वापस ले आऊंगा। वो बोली मुझे डर है कि वक्त हमें बदल देगा। मैंने कहा वक्त मुझे बदल सकता है। मेरी मोहब्बत नहीं। वो मेरे गले लग गई और जाते जाते मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख गई। फिर वो चली गई। इंतजार मैंने उसे तलाश किया, फोन किया, खत भेजे, मगर कोई जवाब नहीं आया। साल गुजरते गए, फूल सूख गया। मैंने उसे एक किताब के अंदर रख दिया और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश की। मगर हर बार बारिश होती तो इसकी याद वापस आ जाती। आज का खत आज 10 साल बाद वही सफेद फूल मेरे दरवाजे पर था। मैंने हटा पढ़ा, नीचे एक और जुमला था जो पहली नजर में मुझे दिखाई नहीं दिया था। अगर तुम अब भी मुझे याद करते हो तू शहर के पुराने पल के पास आना। वहाँ मैं तुम्हारे लिए एक आखिरी चीज छोड़ कर गई हूँ। मैं फौरन वहाँ पहुंचा। बारिश के बाद पुल के नीचे पानी तेज बह रहा था। वहाँ
उसने मुझे देखते ही एक छोटा सा लिफाफा दिया। ये तुम्हारे लिए है। मैंने पूछा किसने दिया? वो बोला एक लड़की ने। कुछ दिन पहले। मेरा दिल फिर धड़कने लगा। मैंने लिफाफा खोला। अंदर एक तस्वीर थी। वो अस्पताल के बिस्तर पर बैठी थी। मेरा हाथ कांप गए। तस्वीर के पीछे लिखा था, मुझे माफ करना, मैं तुम्हारे पास वापस नहीं आ सकूंगी। सफेद फूल और आखिरी दुआ। आज बारिश के बाद मेरे घर के दरवाजे पर एक सफेद फूल रखा था। इसके नीचे एक खत था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मैं काफी देर तक इस सफेद फूल को देखता रहा। बारिश अभी अभी रुकी थी। दरवाजे के बाहर गीली मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटा सा खत था। लिखाई देखते ही मेरा दिल रक सा गया। ये ऐसी की लिखाई थी। वो लड़की जिसे मैंने बरसों पहले खो दिया था। खत खोला, सिर्फ एक जुमला था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मेरे हाथ कांपने लगे। मुखड़ा बारिश के बाद सफेद फूल तेरी याद का पैगाम लाया। भीगी मिट्टी की खुशबू में फिर तेरा चेहरा नजर आया। तो पास नहीं मगर दुआ में आज भी है। मेरा दिल टूटा जरूर मगर मोहब्बत आज भी है। 20 साल पहले वो सफेद फूल उसे बहुत पसंद थे। हर साल बहार में वो मेरे लिए एक सफेद फूल लाती। मैं पूछता हर बार सफेद ही क्यों? वो मुस्कुरा कर कहती, क्योंकि सफेद रंग में कोई झूठ नहीं होता। मैं हंस देता, मोहब्बत में भी वो मेरी तरफ देखती। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो उसमें झूठ की जगह नहीं होती। एक वादा, एक शाम हम दोनों बारिश में भीग रहे थे। वो मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख कर बोली, जब कभी मैं तुमसे दूर हो जाऊं तू इसे संभाल कर रखना। मैंने पूछा तुम दूर क्यों जाओगी? वो खामोश रही। फिर बोली, जिंदगी हमेशा हमारी मर्जी से नहीं चलती। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। फिर भी मैं तुम्हें ढूंढ लाऊंगा। वो मुस्कुराई और अगर मैं ना मिली, मैंने कहा तो सारी जिंदगी इंतजार करूंगा। इसने आहिस्ता से कहा, ऐसा मत करना। जुदाई कुछ ही दिन बाद इसके घर वालों ने इसे दूसरे शहर भेज दिया। हमारी आखिरी मुलाकात इसी बारिश वाले दिन हुई। वो रो रही थी। मैंने कहा, मैं तुम्हें वापस ले आऊंगा। वो बोली, मुझे डर है कि वक्त हमें बदल देगा। मैंने कहा, वक्त मुझे बदल सकता है। मेरी मोहब्बत नहीं। वो मेरे गले लग गई और जाते जाते मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख गई। फिर वो चली गई। इंतजार मैंने इसे तलाश किया, फोन किया, खत भेजे, मगर कोई जवाब नहीं आया। साल गुजरते गए, फूल सूख गया। मैंने इसे एक किताब के अंदर रख दिया और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश की। मगर हर बार बारिश होती उसकी याद वापस
अब आज का खत, आज 10 साल बाद वही सफेद फूल मेरे दरवाजे पर था। मैंने हट्टा पारा पढ़ा, नीचे एक और जुमला था जो पहली नजर में मुझे दिखाई नहीं दिया था। अगर तुम अब भी मुझे याद करते हो तू शहर के पुराने पल के पास आना, वहाँ मैं तुम्हारे लिए एक आखिरी चीज छोड़ कर गई हूँ। मैं फौरन वहाँ पहुंचा। बारिश के बाद पुल के नीचे पानी तेज बह रहा था। वहाँ एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। इसने मुझे देखते ही एक छोटा सा लिफाफा दिया। ये तुम्हारे लिए है। मैंने पूछा, किसने दिया? वो बोला, एक लड़की ने। कुछ दिन पहले। मेरा दिल फिर धड़कने लगा। मैंने लिफाफा खोला। अंदर एक तस्वीर थी। वो अस्पताल के बिस्तर पर बैठी थी। मेरा हाथ कांप गए। तस्वीर के पीछे लिखा था, मुझे माफ करना, मैं तुम्हारे पास वापस नहीं आ सकूंगी। सफेद फूल और आखिरी दुआ। आज बारिश के बाद मेरे घर के दरवाजे पर एक सफेद फूल रखा था। इसके नीचे एक खत था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मैं काफी देर तक इस सफेद फूल को देखता रहा। बारिश अभी अभी रुकी थी। दरवाजे के बाहर गीली मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटा सा खत था। लिखाई देखते ही मेरा दिल रक सा गया। ये ऐसी की लिखाई थी। वो लड़की जिसे मैंने बरसों पहले खो दिया था। खत खोला, सिर्फ एक जुमला था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मेरे हाथ कांपने लगे। मुखड़ा बारिश के बाद सफेद फूल तेरी याद का पैगाम लाया। भीगी मिट्टी की खुशबू में फिर तेरा चेहरा नजर आया। तो पास नहीं मगर दुआ में आज भी है। मेरा दिल टूटा जरूर मगर मोहब्बत आज भी है। 10 साल पहले वो सफेद फूल उसे बहुत पसंद थे। हर साल बहार में वो मेरे लिए एक सफेद फूल लाती। मैं पूछता, हर बार सफेद ही क्यों? वो मुस्कुरा कर कहती, क्योंकि सफेद रंग में कोई झूठ नहीं होता। मैं हंस देता, मोहब्बत में भी वो मेरी तरफ देखती। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो उसमें झूठ की जगह नहीं होती। एक वादा, एक शाम हम दोनों बारिश में भीग रहे थे। वो मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख कर बोली, जब कभी मैं तुमसे दूर हो जाऊं तू इसे संभाल कर रखना। मैंने पूछा, तुम दूर क्यों जाओगी? वो खामोश रही। फिर बोली, जिंदगी हमेशा हमारी मर्जी से नहीं चलती। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया। फिर भी मैं तुम्हें ढूंढ लाऊंगा। वो मुस्कुराई और अगर मैं ना मिली, मैंने कहा, तो सारी जिंदगी इंतजार करूंगा। इसने आहिस्ता से कहा, ऐसा मत करना। जुदाई कुछ ही दिन बाद इसके घर वालों ने इसे दूसरे शहर भेज दिया। हमारी आखिरी मुलाकात इसी बारिश वाले दिन हुई। वो रो रही थी। मैंने कहा, मैं तुम्हें वापस ले आऊंगा।
वो बोले मुझे डर है कि वक्त हमें बादल देगा। मैंने कहा वक्त मुझे बदल सकता है। मेरी मोहब्बत नहीं वो मेरे गले लग गई और जाते जाते मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख गई। फिर वो चली गई। इंतजार मैंने इसे तलाश किया, फोन किया, खत भेजे, मगर कोई जवाब नहीं आया। साल गुजरते गए, फूल सूख गया मैंने इसे एक किताब के अंदर रख दिया और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश की। मगर हर बार बारिश होती उसकी याद वापस आ जाती। आज का खत, आज 10 साल बाद वही सफेद फूल मेरे दरवाजे पर था। मैंने हट्टा पारा पढ़ा, नीचे एक और जमला था जो पहली नजर में मुझे दिखाई नहीं दिया था। अगर तुम अब भी मुझे याद करते हो तू शहर के पुराने पल के पास आना। वहाँ मैं तुम्हारे लिए एक आखिरी चीज छोड़ कर गई हूँ। मैं फौरन वहाँ पहुंचा। बारिश के बाद पुल के नीचे पानी तेज बह रहा था। वहाँ एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। इसने मुझे देखते ही एक छोटा सा लिफाफा दिया। ये तुम्हारे लिए है। मैंने पूछा किसने दिया? वो बोला एक लड़की ने। कुछ दिन पहले। मेरा दिल फिर धड़कने लगा। मैंने लिफाफा खोला, अंदर एक तस्वीर थी। वो अस्पताल के बिस्तर पर बैठी थी। मेरा हाथ कांप गए। तस्वीर के पीछे लिखा था, मुझे माफ करना, मैं तुम्हारे पास वापस नहीं आ सकूंगी। सफेद फूल और आखिरी दुआ। आज बारिश के बाद मेरे घर के दरवाजे पर एक सफेद फूल रखा था। इसके नीचे एक खत था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मैं काफी देर तक इस सफेद फूल को देखता रहा। बारिश अभी अभी रखी थी। दरवाजे के बाहर गीली मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मैंने फूल उठाया, इसके नीचे एक छोटा सा खत था। लिखाई देखते ही मेरा दिल रक सा गया। ये ऐसी की लिखाई थी। वो लड़की जिसे मैंने बरसों पहले खो दिया था। खत खोला, सिर्फ एक जुमला था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मेरे हाथ कांपने लगे। मुखड़ा बारिश के बाद सफेद फूल तेरी याद का पैगाम लाया। भीगी मिट्टी की खुशबू में फिर तेरा चेहरा नजर आया। तो पास नहीं मगर दुआ में आज भी है। मेरा दिल टूटा जरूर मगर मोहब्बत आज भी है। 10 साल पहले वो सफेद फूल उसे बहुत पसंद थे। हर साल बहार में वो मेरे लिए एक सफेद फूल लाती। मैं पूछता हर बार सफेद ही क्यों? वो मुस्कुरा कर कहती, क्योंकि सफेद रंग में कोई झूठ नहीं होता। मैं हंस देता, मोहब्बत में भी वो मेरी तरफ देखती। अगर मोहब्बत सच्ची हो तो उसमें झूठ की जगह नहीं होती। एक वादा, एक शाम हम दोनों बारिश में भीग रहे थे। वो मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख कर बोली, जब कभी मैं तुमसे दूर हो जाऊं तू इसे संभाल कर रखना। मैंने पूछा तुम दूर क्यों जाओगी?
वो खामोश रही, फिर बोली जिंदगी हमेशा हमारी मर्जी से नहीं चलती। मैंने इसका हाथ पकड़ लिया, फिर भी मैं तुम्हें ढूंढ लाऊंगा। वो मुस्कुराई और अगर मैं ना मिली, मैंने कहा तो सारी जिंदगी इंतजार करूंगा। इसने आहिस्ता से कहा ऐसा मत करना। जुदाई कुछ ही दिन बाद इसके घर वालों ने इसे दूसरे शहर भेज दिया। हमारी आखिरी मुलाकात इसी बारिश वाले दिन हुई। वो रो रही थी, मैंने कहा मैं तुम्हें वापस ले आऊंगा। वो बोली मुझे डर है, कि वक्त हमें बदल देगा। मैंने कहा वक्त मुझे बदल सकता है। मेरी मोहब्बत नहीं, वो मेरे गले लग गई और जाते जाते मेरे हाथ में एक सफेद फूल रख गई। फिर वो चली गई। इंतजार मैंने इसे तलाश किया, फोन किया, खत भेजे, मगर कोई जवाब नहीं आया। साल गुजरते गए। फूल सूख गया मैंने इसे एक किताब के अंदर रख दिया और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश की। मगर हर बार बारिश होती तो इसकी याद वापस आ जाती। आज का खत, आज 10 साल बाद वही सफेद फूल मेरे दरवाजे पर था। मैंने हट्टा पारा पढ़ा, नीचे एक और जमला था, जो पहली नजर में मुझे दिखाई नहीं दिया था। अगर तुम अब भी मुझे याद करते हो, तू शहर के पुराने पल के पास आना। वहाँ मैं तुम्हारे लिए एक आखिरी चीज छोड़ कर गई हूँ। मैं फौरन वहाँ पहुंचा। बारिश के बाद पुल के नीचे पानी तेज बह रहा था। वहाँ एक बूढ़ा शख्स खड़ा था। इसने मुझे देखते ही एक छोटा सा लिफाफा दिया। ये तुम्हारे लिए है। मैंने पूछा किसने दिया? वो बोला एक लड़की ने। कुछ दिन पहले। मेरा दिल फिर धड़कने लगा। मैंने लिफाफा खोला। अंदर एक तस्वीर थी। वो अस्पताल के बिस्तर पर बैठी थी। मेरा हाथ कांप गए। तस्वीर के पीछे लिखा था, मुझे माफ करना, मैं तुम्हारे पास वापस नहीं आ सकूंगी। सफेद फूल और आखिरी दुआ। आज बारिश के बाद मेरे घर के दरवाजे पर एक सफेद फूल रखा था। इसके नीचे एक खत था। मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मैं काफी देर तक इस सफेद फूल को देखता रहा। बारिश अभी अभी रखी थी। दरवाजे के बाहर गीली मिट्टी की खुशबू फैली हुई थी। मैंने फूल उठाया। इसके नीचे एक छोटा सा खत था। लिखाई देखते ही मेरा दिल रक सा गया। ये ऐसी की लिखाई थी। वो लड़की जिसे मैंने बरसों पहले खो दिया था। खत खोला, सिर्फ एक जुमला था, मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकती, मगर मेरी आखिरी दुआ आज भी तुम्हारे नाम है। मेरे हाथ कांपने लगे। मुखड़ा बारिश के बाद सफेद फूल तेरी याद का पैगाम लाया। भीगी मिट्टी की खुशबू में फिर तेरा चेहरा नजर आया। तो पास नहीं मगर दुआ में आज भी है। मेरा दिल टूटा जरूर मगर मोहब्बत आज भी है। 10 साल पहले वो सफेद फूल उसे बहुत पसंद थे। हर साल बाहर में
वो मेरे लिए एक सफेद फूल लाती। मैं पूछता हर बार